हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे चैनल सिटी जर्नी पर। दोस्तों, हम आज बात करेंगे रतनगढ़ जंक्शन रेलवे स्टेशन की। रतनगढ़ जंक्शन रतनगढ़ शहर का प्रमुख रेलवे स्टेशन है जो उत्तर पश्चिम रेलवे के बीकानेर डिवीज़न के अंतर्गत आता है। यह रेलवे स्टेशन आसपास के गाँव के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगर यहाँ पर नंबर ऑफ प्लेटफॉर्म की बात की जाए तो यहाँ पर कुल 3 प्लेटफॉर्म हैं और जहाँ जनसुविधाएँ बहुत ही अच्छी हैं। यह रेलवे स्टेशन देश के कई बड़े बड़े स्टेशनों के साथ जुड़ा हुआ है। रतनगढ़ जंक्शन बीकानेर तथा जोधपुर को रेल मार्ग द्वारा दिल्ली से जोड़ता है। इस रेलवे स्टेशन पर रोजाना 36 गाड़ियों का ठहराव होता है और रोजाना 4 गाड़ियां अपनी यात्रा को इस रेलवे स्टेशन से शुरू करती हैं तथा रोजाना 4 गाड़ियां ही अपनी यात्रा को यहां पर समाप्त करती है। यहां से एक लाइन सरदार शहर को चली जाती है, वहीं दूसरी लाइन सुजानगढ़ लाड़नू होते हुए जोधपुर को चली जाती है, वहीं तीसरी लाइन श्री डूंगरगढ़ होते हुए बीकानेर को निकल जाती है और चौथी लाइन चूरू सादुलपुर रेवाड़ी होते हुए दिल्ली को चली जाती है। इस रेलवे स्टेशन से हरिद्वार, दिल्ली, रेवाड़ी, सादुलपुर, बीकानेर, गाजियाबाद, बरेली, बांद्रा, अहमदाबाद, जोधपुर, जलंधर, पठानकोट, सरदार शहर, हावड़ा, जैसलमेर, हिसार, मारवाड़, वडोदरा, सिकंदराबाद जैसे स्टेशनों के लिए ट्रेन आराम से मिल जाती हैं। यहाँ से गुजरने वाली प्रमुख गाड़ियों में बीकानेर हावड़ा एक्सप्रेस, दिल्ली बीकानेर सुपरफास्ट एक्सप्रेस, विवेक एक्सप्रेस, सालासर सुपरफास्ट एक्सप्रेस, दिल्ली बीकानेर सुपरफास्ट एक्सप्रेस, जोधपुर दिल्ली सुपरफास्ट एक्सप्रेस, बांद्रा हिसार सुपरफास्ट एक्सप्रेस, हावड़ा जैसलमेर एक्सप्रेस, सरदार शहर रतनगढ़ एक्सप्रेस, हिसार बीकानेर पैसेंजर, रेवाड़ी जोधपुर पैसेंजर गाड़ियाँ शामिल हैं। रतनगढ़ शहर सड़क मार्ग से भी अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है। रतनगढ़ शहर नेशनल हाईवे 11 पर पड़ता है। रतनगढ़ का बस स्टैंड रेलवे स्टेशन के बिल्कुल नज़दीक है। यहाँ से सरदार शहर, बीकानेर, श्री डूंगरगढ़, सुजानगढ़, तारानगर, चूरू और सादुलपुर के लिए बसें आराम से मिल जाती हैं तथा राजस्थान के अलावा देश के कई शहरों के लिए बसें यहाँ से चलती रहती हैं। इसके अलावा शहर के अंदरूनी हिस्सों तक पहुँचने के लिए बस स्टैंड और रेलवे स्टेशन के बाहर ऑटो और टैक्सी का भी अच्छा प्रबंध है। रतनगढ़ का स्टेशन कोड RTGH है और यहाँ का पिन कोड 331022 है। तो दोस्तों, ये तो बात रही रतनगढ़ जंक्शन रेलवे स्टेशन की। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी इसे लाइक और शेयर जरूर करें और वीडियो के नीचे बने इस लाल बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में इस घंटी वाले बटन को जरूर दबाएं ताकि हमारी नई वीडियो आप तक पहले पहुंच सके। तो दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।